गुड इवनिंग एवरीबडी एंड वेलकम टू माय चैनल दिस सेलिंग बेस्ट। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे सेट नंबर 10 फॉर रिफ्रेशर AFF एंड FAFF एग्जामिनेशन क्वेश्चन एंड आंसर DG शिपिंग एग्जिट एग्जाम्स। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल पे DG शिपिंग एग्जिट एग्जाम क्वेश्चन आंसर के लिए प्लेलिस्ट है, वहाँ पे आपको सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे, तो प्लीज़ उस पर प्लेलिस्ट को विज़िट कीजिए एंड साथ ही में चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि आपको नेक्स्ट वीडियोस के अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन मिल जाए और मुझे भी इनकरेजमेंट मिलता है आपके लिए नए वीडियोस प्रेजेंट करने का। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर 44, व्हाट इज़ नॉट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड फायर फाइटिंग एजेंट। आंसर है इफेक्टिव इवन इफ़ वेंटिलेशन इज नॉट शट डाउन। क्वेश्चन नंबर 45, when used to fight fire carbon dioxide, answer A is effective if used promptly on oil fire. Question number 46, which danger exists to people when CO2 is discharged into a small enclosed space? Answer A, D, respiratory harmst. Question number 47, which extinguishing agent is most likely to allow reflash as a result of not cooling the fuel below its ignition temperature? Answer is CO2 A. Question number 48, which extinguishing agent is best for use on electrical fire? Answer is B, CO2. Question number 49, which statement concerning the carbon dioxide is false? Answer is D, it is safe to use near personal in confined space. Question number 50, which statement is true concerning carbon dioxide? Answer is B, it is an inert gas. Question number 51, which statement is true concerning carbon dioxide? Answer D, all of the above are true. So, चले देखते हैं क्या क्या है। A है, it is heavier than air, correct. It is non-conductive, correct. It is used on class B and C fires. Question number 52, while you are working in a space, the fixed CO2 system is accidentally activated, you should. Answer C, retreat to fresh air and ventilate the compartment before returning. Question number 53, why is carbon dioxide better than dry chemical for fighting a class C fire? Answer A, B, dry chemical leaves residue. Question number 54, you are fighting a fire in electrical switchboard in the engine room, you should secure the power and then, answer C, use portable CO2 extinguisher. Question number 55, an A, B, C dry chemical fire extinguisher would be least effective against a fire in a mattress. Answer A. Question number 56, an advantage of an ABC dry chemical over carbon dioxide extinguisher is, answer B, multipurpose extinguishing ability. Question number 57, as compared to the carbon dioxide, dry chemical has which advantage? Answer is C, greater range. Question number 58, dry chemical extinguisher may be used on what class of fires? Answer D, class A, class B or C, as marked on the extinguisher. Question number 59, a dry chemical fire extinguisher are effective on which type of fires? Answer is all of the above. So, dekhte hai kya kya hai? It's burning oil, electrical and paint. Question number 60, one disadvantage of using regular dry chemical sodium bicarbonate in firefighting is that, answer C, fire has been known to flash back over the surface of an oil fire. Question number 61, the most effective extinguishing agent of dry chemicals, answer A, breaking the chain reaction. Question number 62, when dry chemical extinguishers are used to put out the class B fire, there is a danger of reflash because dry chemical, answer B, does little or no cooling. Question number 63, which advantage does dry chemical have over carbon dioxide in firefighting? Answer C, it is more protective against reflash. Question number 64, which statement concerning the application of dry chemical powder is false? Answer A, at the temperature of less than 22 degree Fahrenheit, the extinguisher must be recharged more often. Question number 65, which statement describes the primary process by which fire are extinguished by dry chemical?
क्वेश्चन इसका आंसर है बी, द ड्राई केमिकल पाउडर अटैक्स द फ्यूल एंड ऑक्सीजन चेन रिएक्शन। क्वेश्चन नंबर 66, इफ पाउडर एल्यूमिनियम फायर इज बीइंग फॉर द करेक्ट एक्सटिंग्विशिंग एजेंट वुड बी ड्राई पाउडर, आंसर ए। क्वेश्चन नंबर 67, विच टाइप ऑफ पोर्टेबल फायर एक्सटिंग्विशर इज बेस्ट सुटेड फॉर पुटिंग आउट क्लास डी फायर, आंसर ए डी ड्राई पाउडर। क्वेश्चन नंबर 68, फायर एक्सटिंग्विशिंग एजेंट यूज्ड ऑन क्लास सी फायर मस्ट बी, आंसर ए सी नॉन कंडक्टिंग। क्वेश्चन नंबर 69, व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ फायर एक्सटिंग्विशिंग एजेंट इन फाइटिंग ए क्लास सी फायर, इट इज इलेक्ट्रिकल नॉन कंडक्टिविटी। क्वेश्चन नंबर 17, अ फोम टाइप पोर्टेबल फायर एक्सटिंग्विशर वुड बी मोस्ट इफेक्टिव इन कम्बेटिंग फायर इन, आंसर ए अ फ्लेमेबल लिक्विड। क्वेश्चन नंबर 71, अ लार्ज ऑयल फायर ऑन द डेक ऑफ अ शिप कैन बी फॉट मोस्ट इफेक्टिवली विथ, आंसर बी फोम। क्वेश्चन नंबर 72, अ पोर्टेबल फोम स्टोर्ड प्रेशर टाइप फायर एक्सटिंग्विशर वुड बी मोस्ट यूजफुल इन कॉम्बैटिंग अ फायर इन, आंसर बी ऑयल ड्रम्स। क्वेश्चन नंबर 73, एन एडवांटेज ऑफ ड्राई केमिकल ओवर कार्बन डाइऑक्साइड फायर एक्सटिंग्विशर इज इट्स ऑप्शन ए ग्रेटर रेंज। क्वेश्चन नंबर 74, स्पेलिंग मिस्टेक अगेन, सॉरी गाइस, सो बट आई विल कंटिन्यू इट एज 73 ओनली। एन एक्सटिंग्विशिंग एजेंट, एज एन एक्सटिंग्विशिंग एजेंट फोम, आंसर ए कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी। क्वेश्चन नंबर 74, कंपेयर टू द अमाउंट ऑफ कॉन्सेंट्रेटेड फोम लिक्विड यूज द अमाउंट ऑफ लो एक्सपेंशन मैकेनिकल फोम प्रोड्यूस्ड इज, आंसर सी 10 टाइम्स ग्रेटर। क्वेश्चन नंबर 75, फायर फाइटिंग फोम इज ओनली इफेक्टिव व्हेन द फोम, आंसर डी कंप्लीटली कवर्स द टॉप ऑफ द बर्निंग लिक्विड। क्वेश्चन नंबर 76, फोम एक्सटिंग्विशेस फायर मेनली बाय, आंसर सी स्मोदरिंग। क्वेश्चन नंबर 77, फोम इज वेरी इफेक्टिव स्मोदरिंग एजेंट एंड, इसका आंसर है देखते आंसर एट इट ऑप्शन है ए इट प्रोवाइड्स कूलिंग एज अ सेकेंडरी इफेक्ट, बी वर्क्स वेल ऑन एक्सटिंग्विशिंग इलेक्ट्रिकल फायर, नो बी इज नॉट करेक्ट, सी कैन बी यूज टू कॉम्बैट कंबस्टेबल मेटल फायर, के एंड डी इज ऑल ऑफ द अबव। सो यह इसका है इट प्रोवाइड्स कूलिंग एज सेकेंडरी इफेक्ट। फोम इज इफेक्टिव इन कम्बेटिंग विच क्लास ऑफ फायर, आंसर है क्लास ए एंड क्लास बी। क्वेश्चन नंबर 79, हाउ डज फोम एक्सटिंग्विश एन ऑयल फायर, आंसर इज सी बाय एक्सक्लूडिंग द ऑक्सीजन फ्रॉम द फायर। क्वेश्चन नंबर 18, इन एडिशन टू द वेइंग ऑफ द कार्ट्रिज विच अदर मेंटेनेंस इज रिक्वायर्ड फॉर कार्ट्रिज ऑपरेटेड बाय ड्राई केमिकल एक्सटिंग्विशर, सो आंसर इज सी चेक द होज एंड नोजल फॉर क्लॉक्स। क्वेश्चन नंबर 81, इन प्रोडक्शन ऑफ केमिकल फोम बाय कंटिन्यूस टाइप ऑपरेटर, सॉरी क्वेश्चन नंबर 81, इन द प्रोडक्शन ऑफ केमिकल फोम बाय कंटिन्यूस टाइप जनरेटर, इसका आंसर है द स्पीड ऑफ फोम प्रोडक्शन इज स्लोअर एट द लोअर वाटर टेम्परेचर। क्वेश्चन नंबर 82, 1 गैलन ऑफ हाई एक्सपेंशन फोम सोल्यूशन विल प्रोड्यूस, आंसर डी 500 to 1000 गैलन ऑफ फोम। क्वेश्चन नंबर 83, 1 गैलन ऑफ लो एक्सपेंशन फोम सोल्यूशन विल प्रोड्यूस अबाउट, आंसर ए 10 गैलन ऑफ फोम। क्वेश्चन नंबर 84, वन ऑफ द लिमिटेशन ऑफ फोम एज एन एक्सटिंग्विशिंग एजेंट इज दैट फोम, आंसर डी कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी। क्वेश्चन नंबर 85, पोर्टेबल फोम फायर एक्सटिंग्विशर्स आर डिजाइंड फॉर यूज ऑन क्लास, आंसर ए क्लास ए एंड क्लास बी फायर। क्वेश्चन नंबर 86, प्रोडक्शन ऑफ मैकेनिकल फोम बाय पोर्टेबल इनलाइन फोम प्रोपोर्शनेटर, आंसर डी गिव्स द नोजल मैन मोर फ्रीडम ऑफ मूवमेंट सिंस इट कैन बी प्लेस्ड एनीवेयर इन द होज लाइन। क्वेश्चन नंबर 87, रेगुलर फोम कैन बी यूज्ड ऑन ऑल बट विच फ्लेमेबल लिक्विड, आंसर डी अल्कोहल। क्वेश्चन नंबर 86, द बेस्ट मेथड ऑफ अप्लाइंग द फोम टू फायर इज टू, आंसर बी फ्लो द फोम डाउन अ नियर बाय वर्टिकल सरफेस। क्वेश्चन नंबर 89,
The preferred agent in fighting and helicopter crash fire is answer D, foam. So guys, this video is over. So प्लेलिस्ट को ज़रूर विज़िट कीजिए, ऊपर नोटिफिकेशन में आपको लिंक भी आ रहा होगा, वहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आप प्लेलिस्ट में डायरेक्टली मेरे सारे रिफ्रेशर्स कोर्सेज़ के लिए जो वीडियोस बनाए हुए हैं उनको देख सकते हैं। थैंक यू।